Hello everyone, in this video you will get to know what is computer network and types of computer network. Now what is computer network? A computer network is a system that connects numerous independent computers in order to share information and resources. Computer network वो system है जिसके अंदर बहुत सारे computers को एक दूसरे से connect किया जाता है जिससे वो आपस में information को share कर सकें, okay, data share कर सकें and resources को share कर सकें. A network connection can be established using either wires or wireless media. Network connection create करने के लिए, computer network create करने के लिए wires का भी use किया जा सकता है और wireless media का भी use किया जा सकता है like radio waves, microwaves, etc. Now we have types of computer network. A computer network can be categorized by their size. Computer network को according to the size categories में divide किया गया है. A computer network is mainly of four types. Four types के computer network होते हैं. First we have local area network, LAN, personal area network, PAN, metropolitan area network, MAN, and wide area network, WAN. First we have local area network. Local area network is a group of computers connected to each other in small areas such as building, office. जब आप एक small area में computers को connect करके एक network create करते हो उसे local area network कहा जाता है. जैसे आप एक building के अंदर अगर आप जितने भी computers हैं उनको connect कर देंगे, एक office के अंदर जितने भी computers हैं उनको एक network में connect कर देंगे तो वो network local area network कहा जाता है. LAN is used for connecting two or more computers through a communication medium such as twisted pair coaxial cable. LAN का क्या use है? इसकी help से आप दो या दो से ज़्यादा computers को एक दूसरे से connect कर सकते हैं जिससे कि वो आपस में resources को share कर सकें, data को share कर सकें, okay? और ये connection कैसे create होता है? With the help of the communication media. Communication media आपका wired भी हो सकता है और wireless भी हो सकता है, right? It is less costly as it is built with inexpensive hardware such as hubs, network adapters and ethernet cables. Local area network को create करना बहुत ही क्या है, inexpensive है, okay? ये आपके लिए बहुत feasible है क्योंकि यहाँ पे जो hardware use किया जाता है वो बहुत ज़्यादा expensive नहीं है. जैसे hub हो गया आपका, ethernet cables हो गई, so they are inexpensive hardware material that can be used for creating the LAN. The data is transferred at an extremely faster rate in local area network. Local area network में data बहुत ही fast speed से transfer होता है from one computer to the another, right? Local area network provides high security और local area network जब आप create करते हो तो आप उसके अंदर अपने खुद के security measures को apply कर सकते हो, right? Next we have personal area network. A personal area network is smallest network which is very personal to a user. Personal area network सबसे छोटा network होता है जिसे user अपने personal use के लिए create करता है. This may include Bluetooth enabled devices or infrared enabled devices. इस network को create करने के लिए आप Bluetooth devices का, जिसके अंदर Bluetooth होता है, उन devices का use कर सकते हो, infrared enabled devices का use कर सकते हो. जैसे आप अपने mobile से laptop में data transfer करते हो, right? By using the Bluetooth or by using the hotspot, तो what is this? This is personal area network. Now, PAN has connectivity range up to 10 meters. Personal area network को आप 10 meters के अंदर ही create कर सकते हो. ओके, पैन में इंक्लूड वायरलेस कंप्यूटर कीबोर्ड. इसके अंदर आप वायरलेस कंप्यूटर कीबोर्ड्स का यूज़ कर सकते हो, माउस का, वायरलेस माउस का यूज़ कर सकते हो बाय यूजिंग द पर्सनल एरिया नेटवर्क, ब्लूटूथ इनेबल हेडफोन्स, वायरलेस प्रिंटर्स एंड टीवी रिमोट्स, राइट? सो दीज डिवाइसेज आर कनेक्टेड टू ईच अदर बाय क्रिएटिंग पर्सनल एरिया नेटवर्क, राइट? Now we have MAN, Metropolitan Area Network. The Metropolitan Area Network generally expands throughout a city such as cable TV network. Metropolitan Area Network एक complete city को cover करता है, right? City के अंदर जितने भी छोटे छोटे networks होते हैं, छोटे छोटे LANs होते हैं, जब वो एक दूसरे से join होके complete network create करते हैं उसे Metropolitan Area Network कहा जाता है. यहाँ पर आप cable TV network का example ले सकते हो, जो क्या होता है, पूरी city में पूरी city को cover करता है, राइट? ओके, ऐसे ही आपका मैन होता है जो एक कंप्लीट सिटी को कवर करता है. ओके, द मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क इज अ नेटवर्क दैट कवर्स अ लार्जर ज्योग्राफिक एरिया बाय इंटरकनेक्टिंग डिफरेंट लैंड्स टू फॉर्म अ लार्जर नेटवर्क, राइट? तो मेट्रोपॉलिटन एरिया कैसे बनता है? एक सिटी के अंदर जितने भी लैंड्स हैं जब वो एक दूसरे से कनेक्ट होकर एक बिगर नेटवर्क क्रिएट करते हैं उसे मैन कहा जाता है. ओके, फॉर एग्जाम्पल, मैन कैन हेल्प एन ऑर्गेनाइजेशन टू कनेक्ट ऑल ऑफ इट्स ऑफिस in a city.
जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके बहुत सारे ऑफिस हैं एक सिटी के अंदर, राइट, तो उन सारे ऑफिसेस के लेंस एक दूसरे से कनेक्ट करके क्या बनाएंगे, वो मैन बनाएंगे, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, राइट। अब यहाँ पे आप पिक्चर के अंदर देख सकते हो एक ऑफिस बिल्डिंग का नेटवर्क है, यूनिवर्सिटी कैंपस का नेटवर्क है, रेजिडेंशियल एरिया का नेटवर्क है, गवर्नमेंट बिल्डिंग का नेटवर्क है, ये सारे एक दूसरे से कनेक्ट करके एक पर्टिकुलर सिटी के जितने भी नेटवर्क्स हैं, लैंड नेटवर्क्स हैं, वो एक दूसरे से कनेक्ट करके क्या क्रिएट कर रहे हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। ओके, बैकबोन ऑफ मैन इज हाई कैपेसिटी एंड हाई स्पीड फाइबर ऑप्टिक्स, ऑप्टिकल फाइबर। मैन क्रिएट करने के लिए ऑप्टिकल फाइबर का यूज किया जाता है। मैन वर्क्स इन बिटवीन लोकल एरिया नेटवर्क एंड वाइड एरिया नेटवर्क। मैन मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क क्या काम करता है, वो एक सिटी के लोकल एरिया नेटवर्क को वाइड एरिया नेटवर्क से कनेक्ट करता है। मैन प्रोवाइड्स अपलिंक फॉर लैंस टू वैंस और इंटरनेट। मैन क्या प्रोवाइड करता है, ये कम्युनिकेशन लिंक प्रोवाइड करता है टू अ सैटेलाइट, राइट। ओके, वाइड एरिया नेटवर्क। अ वाइड एरिया नेटवर्क इज अ नेटवर्क डेट एक्सटेंड्स ओवर अ लार्ज ज्योग्राफिकल एरिया सच एज स्टेट्स और कंट्रीज। वाइड एरिया नेटवर्क वो नेटवर्क है जो एक लार्ज ज्योग्राफिकल एरिया को कवर करता है, लाइक स्टेट्स, कंट्रीज, बहुत सारे कंट्रीज के नेटवर्क को एक दूसरे से कनेक्ट करने के बाद वाइड एरिया नेटवर्क बनता है, फाइन। दीज नेटवर्क्स प्रोवाइड कनेक्टिविटी टू मैंस एंड लैंस, राइट। और ये नेटवर्क क्या करता है, ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है लैंस को और मैंस को। कैसे, एक आप एग्जांपल लो, एक सिटी के जितने भी लैंस हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट होकर मैन क्रिएट करेंगे, और एक कंट्री के अंदर जितने भी मैन नेटवर्क हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट करके क्या करेंगे, एक कंप्लीट नेटवर्क क्रिएट करेंगे। वो कंप्लीट नेटवर्क एक दूसरी कंट्री के कंप्लीट नेटवर्क से कनेक्ट होगा, ऐसे आपका क्रिएट होता है वाइड एरिया नेटवर्क। ओके, तो जितने भी सिटीज़ हैं, राइट, उनके नेटवर्क्स एक दूसरे से कनेक्ट करके एक बहुत ही लार्ज नेटवर्क क्रिएट करते हैं, जिसे वाइड एरिया नेटवर्क कहा जाता है, जो थ्रू आउट द वर्ल्ड फैला हुआ है। अ वाइड एरिया नेटवर्क स्पेंस ओवर लार्ज ज्योग्राफिकल एरिया थ्रू टेलीफोन लाइन्स, फाइबर ऑप्टिक केबल्स और सेटेलाइट लिंक्स। वाइड एरिया नेटवर्क पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है, एक बहुत बड़े ज्योग्राफिकल एरिया में फैला हुआ है, विद द हेल्प ऑफ टेलीफोन लाइन्स। ओके, उसको क्रिएट करने के लिए हम किसका यूज़ करें, टेलीफोन लाइन्स का यूज़ करें, ऑप्टिकल फाइबर्स का यूज़ करें, सेटेलाइट लिंक्स का यूज़ करें। ओके, द इंटरनेट इज वन ऑफ द बिगेस्ट वैन इन द वर्ल्ड। तो यहाँ पे अगर आपको एग्जाम्पल लेना है वैन का, वाइड एरिया नेटवर्क का, तो इंटरनेट इज द मेन एग्जाम्पल, राइट। इंटरनेट क्या है, एक ऐसा नेटवर्क है जो पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है, फाइन। ओके, और ये किसका एग्जाम्पल है, वैन का एग्जाम्पल है, वाइड एरिया नेटवर्क का। अ वाइड एरिया नेटवर्क इज वाइडली यूज्ड इन द फील्ड ऑफ बिजनेस, गवर्नमेंट एंड एजुकेशन। और वाइड एरिया नेटवर्क का बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है बिजनेस के अंदर, गवर्नमेंट्स के अंदर, एजुकेशन के अंदर, फाइन। ओके, नाउ वी हैव कवर व्हाट इज नेटवर्क एंड द टाइप्स ऑफ नेटवर्क इन दिस वीडियो। इफ़ यू लाइक माई वीडियो, प्लीज़ लाइक इट, शेयर इट एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।